10 साल की उम्र में काश मुझे ये पता होता। 20 साल में नहीं। ये जहाज आसमान में सफेद लकीरें क्यों बनाते हैं? चलो इस रात से पर्दा उठाते हैं। इन सफेद लकीरों को कॉन्ट्रेल्स कहते हैं। जब कोई जहाज ऊपर उड़ता है तो वो फ्यूल जलाता है और गर्म धुआं निकलता है। ये गर्म धुआं ऊपर ठंडी हवा में मिल जाता है। धुएं में जो पानी होता है वो बर्फ बन जाता है। बोला, इसलिए आपको ये सफेद लकीरें दिखती हैं। मजेदार है ना? अगली बार जब आप इन्हें देखें तो आपको पता होगा ये बस साइंस का एक ठंडा सा निशान है। आसमान की तरफ देखते रहो और सोचते रहो।